हे व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं आसिफ और आप देख रहे हैं हलचल न्यूज़। जैसा कि हर बार की तरह इस बार भी बहुत सारा न्यूज़ है, वीडियो को एंड तक देखते रहिए वरना बहुत कुछ मिस कर जाएंगे। तो चलिए फर्स्ट न्यूज़ आती है सड़क छाप की ओर से। सड़क छाप फाइनली सड़क छाप को सिल्वर प्ले बटन मिल जाती है और वह अपने चैनल में लाइव स्ट्रीम करते हुए सिल्वर प्ले बटन की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू इस तरह करते हैं। पहले तो ये देख ले सड़क छाप में डबल एच है कि डबल ए, वहीं से फिर वापसी हो जाएगी। डबल एच है फिर ठीक। इसमें वो वाली पन्नी नहीं है जिसमें पटाखे होते हैं। वाह यार, आधी निराशा यहाँ पे। 3 2 1 गुड टू गो। तालियां, जोरदार तालियां। चलो भैया, हाँ तो दे दो, सबको दे दो भाई, ताली वाली हो गई है, सबको दे दो। ये देखें, Congratulations on passing 100K subscribers. अब चलिए सेकंड न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। सेकंड न्यूज़ आती है सैम इदरीस की तरफ से। आखिर सैम इदरीस 1 मिलियन सब्सक्राइबर गेन कर लेते हैं। तो वेल डन सैम इदरीस, आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए। हमारा आपका मनोकामना है कि आप 10 मिलियन तक सब्सक्राइब गेन कर लें। तो चलिए अब चलिए थर्ड न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अब थर्ड न्यूज़ आती है मार्कस बॉन्ली की ओर से। आपको तो पता ही होगा कि 1 लाख सब्सक्राइबर गेन करने पर देता है यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन, और 1 मिलियन सब्सक्राइबर गेन करने पर देता है गोल्ड प्ले बटन, और 10 मिलियन सब्सक्राइबर गेन करने पर देता है डायमंड प्ले बटन। तो इसी तरह मार्कस बॉन्ली को कुछ अलग चीज़ मिलता है। उनका एक रियल लोगो रहता है, उसमें लिखा रहता है उनके कमेंट के कुछ क्वेश्चन, और ये कुछ अलग रहता है। आई थिंक ये सिर्फ 1 मिलियन सब्सक्राइबर को मिलता है। तो चलिए फोर्थ न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। फोर्थ न्यूज़ आती है गौरव जोन की ओर से। गौरव जोन अपने चैनल में एक QnA वीडियो रखते हैं जिसमें उनके सब्सक्राइबर क्वेश्चन पूछते हैं, आप कितना पैसा अपन कमाते हैं। तो गौरव जोन अपने क्वेश्चन का जवाब देते हुए इस तरह। सारा सबूजा भाई, यूट्यूब से कितना कमा लेते हो मंथली? भाई बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट एक KTM RC हर महीने ले सकता हूँ, इतना कमा लेते हैं। आपको तो पता ही होगा कि KTM प्राइस इंडियन के हिसाब से 1,50,000 से लेकर 2,80,000 तक आता है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। तो अगली वीडियो में मिलेंगे। टेक केयर, बाय बाय।